हेलो फ्रेंज निहां की पाक्षाला में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ शुगर फ्री तिलके लड्डू की रेसिपी शेयर कर रही हूं इन लड्डूों में ना तो हम चीनी का इस्तमाल करेंगे ना गोड का और ना ही घी का ये लड्डू बनाने में बहुत ही आसान ह खाने में टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी हैं तो चलिए हम शुगर फ्री तिलके लड्डू बनाना शुडू करते हैं और हर बार की तरह आपसे के वली एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजे और चैन खजू, बदाम, पिस्ता और अक्रोट को मिक्स करके लिया है सारे ड्राइफ रूट्स को हमने वन फोर्थ कप के हिसाब से बराबर बराबर लिया है सारे ड्राइफ रूट्स को हम मिक्सर जार में डालेंगे अब हम इनको अच्छे से ग्राइंड करके इनका पाउडर बना सारे ड््राइफ रूट्स को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है अब हम इसमें डेढ़ कप खजूर डालेंगे खजूर के हमने भीज निकाल दिये हैं और इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है जिससे कि अच्छे से ग्राइंड हो जाएं अब हम वापस से इनको grind करेंगे जिससे की सारी चीज़ें अच्छे से mix हो जाएं ड्राइफूट्स और खजूर अच्छे से grind हो गए हैं और दोनों चीज़ें अच्छे से mix हो गई हैं अब हम इस mixture को एक बोल में निकाल लेंगे अब इसमें एक कप ड्राइ रोस्ट के हुए सफेद तिल डालेंगे तिल को हातों से ही इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे तिल इसमें अच्छे से मिक्स हो गए है और लड्डू बनाने के लिए मिक्शर बिल्कुल तयार है तो अब हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे हाथ में थोड़ा सा मिक्षर लेंगे दोनों हाथों से दबाते हुए इसे लड़ू का शेप देंगे ये लड़ू खाने में बहुती ज़्यादा टेस्टी है हेल्दी है और इनको बनाना भी बहुत आसान है आप इनको बहुती कम टाइम में बना कर तयार कर सकते हैं और फ्रिज में रख कर महिने भर्दक आप इनको स्टोर कर सकते हैं हमारा एक लड़ू बनकर के तयार है और आप देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है और इसके लिए अलग से कोई भी कार्णिशिंग करने की ज़रूरत नहीं है अब हम इसे एक बोल्ड में रख देंगे वापस से थोड़ा सा मिक्षर हाथ में लेंगे और दोनों हाथों से दबाते हुए लड्डू बनाएंगे हमारा दूसरा लड्डू भी बन गया है इसे भी हम बोल्ड में रख देंगे और इसी तरीके से आप बाकी के लड्डू भी बना कर तयार कर लें बिना चीनी, गुड़ और घी के बहुत ही बढ़िया लड्डू बन करके तयार है आप इन लड्डू को जरू ट्राई कीजे और अपने एक्सपिरियंस कमेंट्स बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी न भूले थैंक यू, हैव आ नाइस डे